Hello. In this video lecture, we need to learn the next topic of code generation, that is PFOL optimization. So PFOL optimization के बारे में हम इस video lecture में अभी देखने वाले हैं. Definitely optimization is what you are going to improve whatever the intermediate code is generated. So that optimization can be performed on that is a machine independent optimization, which is done before the code generation. Okay, now the good code produced by careful instruction selection and register allocation. Definitely new alternative strategies generate a navy code and apply the optimizing transformation to the target program. A simple but effective technique for locally improving the target code is PFOL optimization, which is done by the examining a sliding window of instruction and replace with the shorter and faster sequence. Okay, so PFOL is a small and sliding window on a program. So here are the four techniques basically used for to optimize a particular code, that is for PFOL optimization, that redundant instruction elimination, load and store, elimination of unreachable code, flow of control optimization, and algebraic simplification. Okay, so these four techniques we use for these four techniques we called as PFOL optimization techniques. So PFOL kya hai ki is the smallest window of program. So identify the smallest window of the program and whatever the instruction which is present into that particular smallest window, replace that instruction with faster instruction. Okay, that is what we call as PFOL optimization. And the PFOL optimization performed within a basic block. So this is what we call as local optimization techniques. When we perform the optimization across the basic block, we call it as a global optimization. Okay, so PFOL optimization is a local improving a particular target code. Now what are the four techniques of PFOL optimization? The first one, redundant instruction elimination, load and store, elimination of unreachable code, flow of control optimization, and algebraic simplification. Okay, so let's go to the first one, redundant instruction elimination. Now with the help of example we can understand this. Here the value of A is load into R0. Okay, and when we perform our operation, then what we are going to do, a value of R0 again store into A. So here what we are going to do, load and store, these two operations simultaneously can be performed. Okay, so that is what we call as these are the redundant instruction elimination. So iske bare mein hum kya kahenge, agar the value of R0, okay, hamara operation perform kiya, agar aisa statement rahega, A equals to B plus C, तो हम B R1 में स्टोर करेंगे, C R2 में स्टोर करेंगे और उसका रिजल्ट हम A में स्टोर करेंगे. ओके, तो मान लो कि A में वो रिजल्ट हमने R0 में रिजल्ट रहेगा, तो A में हम वो रिजल्ट स्टोर करेंगे. ओके, तो उसके बाद ऐसे इंस्ट्रक्शन रहेगी, अगर C इक्वल टू A प्लस D इंस्ट्रक्शन, तो अगर हम उसको रजिस्टर में से अगर हमने A में उसको स्टोर किया, ओके, मेमोरी में, तो उसके लिए कुछ इंस्ट्रक्शन कॉस्ट लेगा. अगर नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन में अगर हमको ओ ए यूज़ करना हो, तो अगर हम फिर से हमको उसको रजिस्टर में लोड करना पड़ेगा. ओके, सो इसी को हम कह सकते हैं कि रिडंडेंट इंस्ट्रक्शन कह सकते हैं, लोड एंड स्टोर. अगर ऐसा प्रोग्राम में रहेगा तो हम उसको क्या करेंगे, रिमूव करेंगे. ओके, हम ए को रजिस्टर में ही रहने देंगे अगर ए उसका नेक्स्ट यूज में आना हो तो. ओके, सो दैट इज व्हाट वी कॉल्ड एज PFOL ऑप्टिमाइजेशन, रिमूव सच अ टाइप ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस. ओके, सेकंड वन, अनरीचेबल कोड.
रिमूव द अनरीचेबल कोड, दैट इज एलिमिनेट अनरीचेबल कोड. सो उस कोड को हम क्या कहते हैं, डेड कोड. अगर कोई भी कोड डेड रहेगा तो कंट्रोल वहाँ पे जाएगा नहीं. तो ऐसा कोड अगर प्रोग्राम स्टेटमेंट रहेगा तो उसको हम फाइनली मशीन कोड में कन्वर्ट करेंगे तो उसके लिए टाइम जाएगा. ओके, सो वो कोड ही एग्जीक्यूट नहीं होगा तो उसका कोई मतलब ही नहीं है. सो आइडेंटिफाई सच अ कोड एंड जस्ट एलिमिनेट इट. सो हियर अनलेबल्ड इंस्ट्रक्शन फॉलोइंग अनकंडीशनल जंप मे बी एलिमिनेटेड. ओके, नाउ हियर हैज़ डिफाइंड डिबग ज़ीरो. ओके, सो हियर द वैल्यू ऑफ डिबग इज वॉट इज ज़ीरो. इफ द वैल्यू ऑफ डिबग इज ज़ीरो वॉट हैपन, द इफ स्टेटमेंट डिबग. सो इफ ज़ीरो, सो वॉट एवर द स्टेटमेंट इज रिटन ओवर देयर प्रिंट स्टेटमेंट, ये कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होगा. तो इसको हम क्या कर सकते, कह सकते हैं कि वो डेड हो गया होगा. मतलब ये स्टेटमेंट में कंट्रोल कभी भी जाएगा नहीं क्योंकि द वैल्यू ऑफ डिबग इज ऑलवेज ज़ीरो. सो इस स्टेटमेंट को हम क्या बोलेंगे, ए डेड स्टेटमेंट है, अनरीचेबल स्टेटमेंट है. ओके, तो उसको हम कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, इफ डिबग की वैल्यू, सो इफ डिबग की वैल्यू क्या रहेगी, वन. इफ डिबग इक्वल टू वन, गो टू एल वन एंड एग्जीक्यूट द स्टेटमेंट. यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं कि इफ अगर डिबग की कंटिन्यूसली वैल्यू वन रहेगी तो हम क्या कह सकते हैं, गो टू एल वन. सो गो टू एल टू, तो वो स्टेटमेंट में कंट्रोल कभी भी जाएगा नहीं क्योंकि डिबग की वैल्यू अगर वन रहेगी तो डायरेक्टली वो एल वन में जाएगा और वो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कर लेगा. ओके, तो वो स्टेटमेंट एल टू में जाएगा ही नहीं. सो इसी को हम कह सकते हैं कि कंडीशनल जंप. सो अगर ऐसे भी कंडीशनल अनकंडीशनल जंप रहेगा तो हम उसको क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं. और व्हाट द स्टेटमेंट इज हियर, इफ डिबग इज नॉट इक्वल टू वन, डिबग की वैल्यू वन नहीं है तो वो एल टू में जाएगा. ओके, इफ कंटिन्यूसली द वैल्यू ऑफ डिबग इज वन, वन रहेगी, वन इज नॉट इक्वल टू वन, ये तो फॉल्स है. ओके, ये तो फॉल्स है, तो वो स्टेटमेंट प्रिंट को एग्जीक्यूट करेगा. अगर डिबग की वैल्यू कंटिन्यूसली ज़ीरो रहेगी तो वो किसको जाएगा, एल टू में जाएगा. ओके, अगर डिबग की वैल्यू कंटिन्यूसली वन रहेगी, अगर डिबग की वैल्यू वन रहेगी तो वो प्रिंट स्टेटमेंट में जाएगा ही नहीं. सो उसको हम अनरीचेबल कोड कह सकते हैं. सो अगर ऐसा स्टेटमेंट रहेगा, अनरीचेबल स्टेटमेंट, तो उसको हमको रिमूव करना पड़ेगा. ओके, नाउ दिस इज़ व्हाट द ऑप्टिमाइजेशन, पीफुल ऑप्टिमाइजेशन. देन फ्लो ऑफ कंट्रोल ऑप्टिमाइजेशन, फ्लो ऑफ कंट्रोल. हम प्रोग्राम में क्या लिखते हैं कि अगर कंडीशनल अनकंडीशनल जंप रहेगा तो उसको हमको रिमूव करना पड़ेगा. ओके, बिकॉज ऑफ इट इंक्रीजेज द कोड ऑल्सो. ओके, इफ इट इज़ नॉट नेसेसरी टू यूज़ द लेबलिंग, सो वी जस्ट रिमूव दैट फ्रॉम द अवर प्रोग्राम. नाउ लेट्स टेक, अगर वैसा फ्लो ऑफ कंट्रोल रहेगा, अनकंडीशनल कंडीशनल जंप रहेगा इस प्रोग्राम में, तो वी नीड टू रिमूव इट. सो विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल वी कैन अंडरस्टैंड दिस. सो हियर गो टू एल वन, ठीक है, हम एल वन में जंप करेंगे. सो एल वन में लिखा है गो टू एल टू, सो हम किस में जंप आउट करेंगे, गो टू एल टू में. सो दिस इज़ वॉट वी कॉल्ड एज अनकंडीशनल जंप. ओके, अनकंडीशनल जंप इसको हम बोल सकते हैं, कोई भी कंडीशन नहीं है और हम जंप आउट करेंगे. सो यहाँ पे गो टू एल वन स्टेटमेंट लिखने की ज़रूरत ही नहीं है. सो हम सिंपली लिख सकते हैं लेबल एल वन गो टू एल टू, सो डायरेक्टली जंप आउट द गो टू एल टू. सो ऐसा स्टेटमेंट रहेगा तो वी नीड टू एलिमिनेट इट. यहाँ पे सेकंड एग्जांपल में दिखा है, दिस इज व्हाट कंडीशनल जंप. सो इफ़ द वैल्यू ऑफ ए एंड बी इज, ए इज़ लेस देन बी, गो टू एल वन. सो एल वन में लिखा है गो टू एल टू. सो यहाँ पे भी फ्लो ऑफ कंट्रोल ऐसा लिखा है. सो इफ़ ए लेस देन बी, डायरेक्टली गो टू एल टू. ओके, ऐसा हम लिख सकते हैं. और एल वन क्या रहेगा, सिंपली गो टू एल टू. ओके, सो एल वन में जंप आउट करेगा और यहाँ पे एल टू, वहाँ से एल टू में जंप आउट करेगा. सो अनकंडीशनली और कंडीशनली फ्लो ऑफ कंट्रोल चेंजेस, सो नीड टू एलिमिनेट दिस. ओके, अगेन द एग्जाम्पल इज गो टू एल वन, और एल वन क्या कहता है कि अगर a लेस देन b रहेगा तो गो टू एल टू रहेगा. ओके, सिंपली, सो इंस्टेड ऑफ दैट व्हाट वी आर गोइंग टू डू, इफ a लेस देन b देन गो टू एल टू, सिंपली गो टू एल थ्री. सो एल वन की कोई ज़रूरत ही नहीं है यहाँ पे.
सो ऐसे अगर कोड प्रोग्राम में रहेंगे तो उसको हम क्या कह सकते हैं, फ्लो ऑफ कंट्रोल ऑप्टिमाइजेशन. ओके, तो वी नीड टू रिमूव सच अ थिंग फ्रॉम द पर्टिकुलर प्रोग्राम. सो दिस इज थर्ड पीफुल ऑप्टिमाइजेशन. फोर्थ पीफुल ऑप्टिमाइजेशन क्या है, अल्जेब्रिक सिंप्लीफिकेशन एंड रिडक्शन इन स्ट्रेंथ. सो एलिमिनेट द इंस्ट्रक्शन लाइक द फॉलोइंग. वॉट अगर प्रोग्राम में ऐसे इंस्ट्रक्शन रहेगा एक्स इक्वल्स टू एक्स प्लस जीरो, सो वॉट इज द वैल्यू ऑफ दिस, इट्स सिंपली एक्स. सो इज दिस स्टेटमेंट वी नीड टू रिमूव फ्रॉम द प्रोग्राम. और एक्स इक्वल्स टू एक्स इंटू वन, सो वॉट इज द वैल्यू ऑफ एक्स, इज सिंपली एक्स. सो जस्ट रिमूव सच अ स्टेटमेंट फ्रॉम द ओके. और हम लिख सकते हैं वहाँ पे कि अगर एक्स इक्वल टू वाई स्क्वेयर, सो क्या हम लिख सकते हैं, एक्स इक्वल टू वाई पावर रेस टू द पावर टू. सो दिस स्टेटमेंट रिक्वायर्स लार्ज टाइम टू एग्जीक्यूट. सो इंस्टेड ऑफ दिस वॉट वी आर नीड टू राइट, एक्स इक्वल्स टू वाई इंटू वाई. सो रिडक्शन इन स्ट्रेंथ, हम वहाँ पे क्या करेंगे, उसका स्ट्रेंथ रिडक्शन करेंगे. ओके, सो इसको हम बोल सकते हैं रिडक्शन इन स्ट्रेंथ. सो दिस टाइप ऑफ इंस्ट्रक्शंस आर ऑफन प्रोड्यूस्ड बाय स्ट्रेट फॉरवर्ड इंटरमीडिएट कोड जनरेशन अल्गोरिदम एंड दे कैन ईजिली एलिमिनेटेड बाय पीफोल ऑप्टिमाइजेशन. सो यहाँ पे हमने फोर टेक्निक्स देखे पीफोल ऑप्टिमाइजेशन के. पीफोल क्या है, इज अ स्मॉलेस्ट स्लाइडिंग विंडो ऑफ प्रोग्राम. कोई भी बेसिक ब्लॉक को हम क्या कर सकते हैं, लोकली अगर ऑप्टिमाइज करना हो तो हम पीफोल टेक्निक्स अप्लाई करते हैं. और पीफोल टेक्निक में क्या करेंगे, हम कोई भी इंस्ट्रक्शन दैट रिक्वायर्स लास्ट टाइम रिप्लेस कर देंगे शॉर्टर एंड फास्टर सीक्वेंस ऑफ इंस्ट्रक्शन. ओके, सो चार टेक्निक है, रिडंडेंट इंस्ट्रक्शन एलिमिनेशन, लोड एंड स्टोर. लोड एंड स्टोर साइड बाय साइड अगर हमने स्टोर किया वेरिएबल मेमोरी में और मेमोरी से अगर फिर से लोड किया तो इट रिक्वायर्स लास्ट टाइम. सो रिमूव सच टाइप ऑफ इंस्ट्रक्शन. अनरिचेबल कोड कोई भी रहेगा जहाँ पे कंट्रोल जाता ही नहीं हो, रिमूव दैट वन. फ्लो ऑफ कंट्रोल ऑप्टिमाइजेशन, मतलब कंडीशनल अनकंडीशनल फ्लो कैसे ही हम प्रोग्राम में लिख देते हैं विदाउट थिंकिंग अबाउट इट इंक्रीजेज देयर कोड, इट इंक्रीजेज द मशीन कोड. सो इफ सच अ फ्लो इज देयर, ओके, सो जस्ट रिमूव दैट फ्लो. एंड अल्जेब्रिक सिंप्लीफिकेशन, दैट इज वॉट एक्स इक्वल्स टू एक्स इंटू वन, एक्स इक्वल्स टू एक्स माइनस जीरो, देर इज नथिंग वैल्यू इन दैट. और अगर कोई भी इंस्ट्रक्शन ऐसी रहेगी एक्स इक्वल टू वाई पावर टू, सो इंस्टेड ऑफ दैट जस्ट एक्स इक्वल टू वाई इन टू वाई, सो इट रिड्यूस देयर स्ट्रेंथ. सो अगर ऐसे भी स्टेटमेंट रहेगा तो हम उसको क्या कहते हैं, अल्जेब्रिक सिंप्लीफिकेशन. ओके, सो दिस इज वॉट वी कॉल्ड एज पीफोल ऑप्टिमाइजेशन. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस.